जापान। ठंडी की रात 12 बज चुके हैं। लास्ट ट्रेन स्टेशन से जा चुकी है। प्लेटफॉर्म खाली है और सिर्फ हवा चल रही है। और फिर आपको पीछे से एक अजीब आवाज़ सुनाई देती है। ये आवाज़ पैरों की नहीं, किसी के खींचते हुए हाथों की है। लेकिन जब आप पीछे मुड़ के देखते हो तो वहाँ कोई नहीं होता। बहुत साल पहले एक स्कूल गर्ल ठंडी रात में प्लेटफॉर्म पर खड़ी थी एंड कहते हैं कि किसी ने उसे पीछे से धक्का दे दिया था, या शायद वो खुद फिसल के ट्रेन की पटरी पे गिर गई। ये कोई नहीं जानता, लेकिन अगले ही सेकंड ट्रेन उसके ऊपर से गुजर गई और उसका शरीर दो हिस्सों में बट गया। नीचे का हिस्सा ट्रैक पर रह गया और ऊपर का हिस्सा जिंदा था, मात्र कुछ सेकंड्स के लिए। सोचो, आप रात में अकेले जा रहे हो, स्ट्रीट लाइट क्लिक कर रही है, फ़ोन की बैटरी 2% है और फ़ोन में नेटवर्क नहीं है, और तब आपको पीछे से एक आवाज़ आती है। आप रुकते हो, आवाज़ भी रुक जाती है। आप चलते हो, वो भी चलने लगती है, लेकिन वो चलती नहीं, वो घिसते हुए चलती है। कहते हैं कि टेके टेके के पास पैर नहीं होते, क्योंकि उसके पैर ट्रेन के नीचे आने की वजह से कट गए थे। सो इसलिए वो अपने हाथों पर चलती है, लेकिन इंसान से भी ज़्यादा तेज। और जब वो आपके पास पहुंचती है तो आपके सामने सीधा उठ के बैठ जाती है। उसकी आंखें सफ़ेद, चेहरा खून से भरा हुआ, और वो पूछती है कि मेरे पैर कहाँ हैं। और अगर आप भागने की कोशिश की तो वो आपको पकड़ लेगी। अगर आप चीखेंगे, कोई भी नहीं सुन सकेगा, और अगर कहीं आपने गलत जवाब दिया तो अपने हाथ में पकड़ी प्लेट से आपको 2 टुकड़ों में काट देगी और बिल्कुल अपनी तरह बना देगी। जापान के कई स्कूल्स में बच्चे कहते थे कि वो सिर्फ रात में आती है, खाली प्लेटफॉर्म पर या सुनसान गलियों में। तो अब एक सवाल आता है कि आखिर इसको टेके टेके ही क्यों कहते हैं। तो टेके टेके एक जापानीज वर्ड है जिसका मतलब होता है घिसते हुए चलना या फिर रेंगना, इसलिए इसको टेके टेके कहा जाता है। अगर वैसे देखा जाए तो पुलिस रिकॉर्ड में ऐसे कई सारे ट्रेन एक्सीडेंट हैं, लेकिन टेके टेके का कोई ऑफिशियल रिकॉर्ड नहीं है। लेकिन हर साल नए स्टूडेंट्स ये कहानी सुनाते हैं और कोई ना कोई क्लेम करते हैं कि उन्होंने रात में घिसती हुई किसी चीज की आवाजें सुनी है। लेकिन अगर आप कभी जापान जाते हैं और कभी रात में अकेले चल रहे हो और पीछे से मेटल टकराने जैसी आवाजें आए तो मुड़ के मत देखना, क्योंकि अगर वो टेके टेके हुई तो शायद आपकी कहानी वहीं पर खत्म।